एबे आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षर एक बड़ खबर सामना आसी। सूचना अनुसार उत्तर पश्चिम बंगोपसागर में सामुद्रिक झड़ मिथिलीर रूप नेला गभीर अवपात। तेबे यही सबु जिला को प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी कला आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। तेबे आग को केउं जिला को केते प्रतिशत वर्षा हेबो, केउं जिला को यार प्रभाव अधिकरू अधिक मात्रा रहिबो ता नै संपूर्ण अपडेट जानिबा। किंतु ता पूर्वरु वीडियो गुटे लाइक करंतु, सांगसाथी मानक सहित अधिकरू अधिक मात्रा रे शेयर करंतु। आपण माने जदि आम चैनल रे प्रथम थर पई वीडियो देखुतांती ताले एबे सब्सक्राइब करी बेल आइकन को ऑन करी रखंतु, जहा द्वारा जेबे भी जेकोनोसी पाणीपागर लेटेस्ट अपडेट आपण माने सर्वप्रथम आम चैनल रे पाई परिबे। ताहले लेट न करी चलंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। तेबे सूचना अनुसार उत्तर पश्चिम बंगोपसागर में सामुद्रिक झड़ मिथिलीर रूप नेला गभीर अवपात। गत 6 घंटा धरी यह घंटा प्रति 20 किमी बेगर गति करुछि। पारादीपर दक्षिण में 190 किमी दूर में रही बात्या मिथिल यह एबे उत्तर उत्तर पूर्व दिगरे गति करुछि। तेबे यह मध्यरात्रि पर बांग्लादेशर मंगला और खेपुपड़ा मध्य स्थलभाग अतिक्रम करिबार संभावना रही। लैंडफॉल समय 60 रु 70 किलोमीटर बेगर पवन बहिब। झटका पवन घंटा प्रति 80 किलोमीटर बहिपारे। तेबे ओडिशा उपरे पड़िबनी बात्यार प्रभाव। केवल जगतसिंहपुर और केन्द्रापड़ा रे वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। एही दुई जिला को 7 रु 11 सेंटीमीटर वर्षा होइपारे। तेबे बात्या प्रभाव में राज्यर पवनर बेग घंटा प्रति 45 रु 55 किलोमीटर बेगर रहिबो। तेबे पुरी, जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा, खोर्धा, कटक रे काली जाए हालुकारु मध्यम धारणर वर्षा हेबार संभावना रही। सेपटे समुद्र अशांत रहुथिबारु मत्स्यजीवी को काली जाए समुद्र बारण करा जायछि। तेबे 19 पर पुणी वर्षार परिमाण बढ़िबो बोली पाणीपाग केन्द्र आकलन करिछि। वर्षा समय अमल फसल को सुरक्षित रखिबा पई कृषि विभाग पक्षरु परामर्श दिया जायछि। तेबे आपण माने वर्तमान वीडियोटी को केउं जिल्लारु देखुचंती एवं आपणक जिल्लार पाग किपरि अछि ता कमेंट माध्यम रे हमकु जणांतु। जय जगन्नाथ।